ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਡੇ ਇਸ YouTube ਚੈਨਲ ਤੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਸਭ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ 8th ਕਲਾਸ ਦਾ ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 2 ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਉਸ ਦੀ ਲਾਸਟ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਯਾਨੀ ਕਿ 2.6 ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਰਿਡਿਊਸੀਬਲ ਟੂ ਲੀਨੀਅਰ ਫਾਰਮ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਰਿਡਿਊਸ ਕਰਨਾ ਹੈ ਲੀਨੀਅਰ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹਾਂਜੀ, ਰਿਡਿਊਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਹੋਏਗੀ ਰਾਜੇ ਉਹ ਕੀ ਗਿਵਨ ਹੋਏਗੀ, ਨਿਊਮੀਨੇਟਰ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ ਦੇ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਏਗਾ ਜਿਹੜਾ ਵੇਰੀਏਬਲ ਹੈਗਾ ਐਕਸ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਐਕਸ ਵਾਈ ਜੋ ਵੀ ਵੇਰੀਏਬਲ ਹੈ। ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ, ਲੀਨੀਅਰ ਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਡਿਊਸ ਕਰਾਂਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ ਉਹਨੂੰ ਸੋਲਵ ਕਰਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤਾਂ ਆਓ ਰਾਜੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਫਸਟ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਜੀ ਆਪਣੇ ਕੋਲ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸੋਲਵ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਹੈ ਜੀ 8x-3 ਬਾਏ 3x इज इक्वल टू 2। ये अपन स्टेटमेंट गिवन है, देखो इन एक्स जो है न्यूमिनेटर के भी आ रहा है, फिर 3 माइनस हो रहा है, फिर नीचे 3x आ रहा है। ठीक है जी, एक लीनियर फॉर्म के नहीं है इक्वेशन, सब तो पहले आप लीनियर फॉर्म से कन्वर्ट करांगे, उस तो बाद इसको की करांगे जी सॉल्व करांगे। तो देखो सब तो पहले आप की करांगे जी 8x-3 बाय 3x इज इक्वल टू 2 बाय, आप 1 लिख सकते हैं जो नहीं है तो कुछ इस 1 को इधर मल्टीप्लाई कर दो, 3x ਨੂੰ ਇਧਰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿਓ, ਤੇ 1 ਇਧਰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਹੋਏਗਾ ਤਾਂ ਐਵੇਂ 3x 8x-3 ਆ ਜਾਏਗਾ ਜੀ। ਇਹ 3x 2 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਬਣ ਜਾਏਗਾ ਜੀ 6, 3 ਨੂੰ 2 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ 6 ਨਾਲ x, ਇਹਨੂੰ ਇਧਰ ਲਿਆਓ 6x ਨੂੰ ਇਧਰ ਆ ਕੇ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਮਾਈਨਸ, ਆ -3 ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਤੇ ਲੈ ਜਾਓ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਪਲੱਸ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, 8x-6x ਕਿੰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਜੀ 2x = 3, x ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ 2/4 ਆ ਜਾਏਗਾ, एक्स अपने को किन्ना आ गया जी 3/2। ठीक है जी, ये अपना आंसर आ गया। देखो सब तो पहले आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके आ देखो आप बनाता है जी एक लीनियर फॉर्म में इक्वेशन बनाता है, इस बाद आप कर लेंगे इस चीज को सॉल्व कर लेंगे, एक्स रकम एक साइड से कलेक्ट कर लें तो कॉन्स्टेंट टर्म दूसरी साइड से कलेक्ट कर लें। ठीक है जी, इन आप सॉल्व किया जी, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई जी अपने को 3/2 आ गई जी। ठीक है जी, आई होप ये क्वेश्चन तुम्हें क्लीयर हो गया। नैक्सट क्वेश्चन देखो राजे, सारे क्वेश्चन इस तरह के नाल ही है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इंपोर्टेंट क्वेश्चन है जी, बड़े ही ध्यान दे नाल देखना है सुनना है। नेक्स्ट है जी अपने को 7y+4 बाय y+2 इज इक्वल टू -4/3। ਇਹ ਵੀ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੈ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਕਰਾਂਗੇ 3 ਨੂੰ ਇਧਰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੇ y+2 ਨੂੰ ਦੇ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰ ਦੇਵਾਂਗੇ, 3 ਇਧਰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਹੋ ਜਾਏਗਾ 7y+4 ਦੇ ਨਾਲ, ਤਾਂ -4 ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹ y+2 ਦੇ ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। 3 ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰ ਦਿਓ, 3 × 7 = 21 ਨਾਲ y ਆ ਜਾਏਗਾ, ਫਿਰ 3 ਨੂੰ 4 ਨਾਲ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਾਂਗੇ +4 = 12, -4 ਨੂੰ y ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ ਜੀ -4y, -4 ਨੂੰ 2 ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ -8 ਆ ਜਾਏਗਾ। ਆ 4 ਨੈਗੇਟਿਵ ਇਧਰ ਆ ਕੇ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ, 21y+4y, ਇਹ ਉਧਰ -8 ਹੈ ਤੇ 12 ਉਧਰ ਆ ਕੇ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਮਾਈਨਸ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, 21 ਤੇ 4 25y ਇਜ਼ ਇਕੁਅਲ ਟੂ -8 ਤੇ -12 -20 ਆ ਜਾਏਗਾ, ਇਹ 25 ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਨੀਚੇ ਡਿਨੋਮੀਨੇਟਰ ਚਲਾ ਜਾਏਗਾ, y ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆਏਗੀ -20/25, ਇਹਨੂੰ ਕੱਟ ਦਿਓ 5 ਤੇ 4 ਆ ਜਾਏਗਾ, ਇਹ ਕਿੰਨਾ ਆ ਜਾਏਗਾ ਜੀ 5, ਠੀਕ, ਫਿਰ y ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ 4/5 -, ਕਿਉਂਕਿ ਮਾਈਨਸ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਏਗਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਵੈਰੀ ਸਿੰਪਲ ਕੁਸ਼ਚਨ ਸੀਗਾ, ਸਿਰਫ ਆਪਾਂ ਕ੍ਰੋਸ ਮਲਟੀਪਲਾਈ ਕਰਕੇ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕਰਦਾ ਲੀਨੀਅਰ ਫਾਰਮ 'ਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰਤਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ ਸੋਲਵ ਕਰ ਲਿਆ, ਵਾਈ ਦਾ ਟਰਮ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ ਕਲੈਕਟ ਕਰ ਲਿਆ, ਦੂਸਰੀ ਟਰਮ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ, ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਰਕਮ ਨੂੰ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਤਾਂ ਉਸ ਦਾ ਸਾਈਨ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਚੀਜ਼ ਖਾਸ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣੀ ਹੈ, ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਸੀ ਉਧਰ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਨੈਗੇਟਿਵ, ਇਹ ਨੈਗੇਟਿਵ ਸੀ ਇਹਦਾ ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ, ਇਹ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਕਰਨੀ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਨੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਹਾਂਜੀ, ਤਾਂ ਚਲੋ ਰਾਜੇ ਨੈਕਸਟ ਦੇ ਕੁਝ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨਸ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ। बड़े ध्यान नाल देख रहे हैं जी,
देखो जी नेक्स्ट गिवन है जी, कहते द एजिस ऑफ हरी एंड हैरी आर इन द रेशो ऑफ 5:7। कहते हरी रेशो हैरी, ये किन्नी गिवन है जी 5:7 गिवन है। अपन हरी ते हैरी दी एज की जो रेशो है वो 5:7 गिवन है अपन। कहते 4 years फ्रॉम नाउ द रेशो ऑफ देयर एजिस विल बी 3:4। कहते जी 4 साल बाद जो एजिस की रेशो हो जाती है वो किन्नी हो जाती है जी 3:4। फाइंड द प्रेजेंट एज, ठीक है जी। हूँ पहले प्रेजेंट एज कंसीडर कर लो जी। कहते लेट प्रेजेंट एज ऑफ हरी, हरी की कितने रेशो है जी 5, तो फिर आप इनकी मान लेंगे जी 5x। जो भी अपने इस तरह रेशो दे विच कोई चीज़ गिवन हो तो उन्होंने आप कंसीडर करना हो तो आप हमेशा उन्हें नाल कोई ना कोई वेरिएबल ले लो 5x ले लो, ठीक है जी। तो एंड प्रेजेंट एज ऑफ हैरी वो कितनी हो जाएगी फिर 7x। हुण कहिंदे 4 साल बाद उन्होंने एज पहले फाइंड आउट करो। कहिंदे 4 ईयर फ्रॉम नाउ एज ऑफ हरी, अज उनकी प्रेजेंट एज किनी है जी 5x, 4 साल बाद किनी है जी कि 4 आप ऐड कर देंगे, ठीक है जी। हाँ जी इस तरह ही फिर 4 ईयर फ्रॉम नाउ एज ऑफ हैरी उनकी किनी हो जाएगी जी 7x में आप 4 ऐड कर देंगे, ठीक है जी। हम अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जी इन्हों की एज की रेशो हैगी कि हो जाती है जी 3:4। ये अपन स्टेटमेंट दे चुके मन है यानी कि 5x+4 और 7x+4 कि हो जाए जी 3:4 यानी कि 3/4, ठीक है जी। इन क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, लीनियर फॉर्म के कन्वर्ट कर लो इस तरह। ये 4 को इधर मल्टीप्लाई कर देंगे जी 5x+4 के नाल इज इक्वल टू फिर 3 के मल्टीप्लाई होगा 7x+4। ये 4 उधर मल्टीप्लाई कर दो कितना आ जाएगा जी 20x, 4 5 20 + 4 24 16 इज इक्वल टू ये कहने 7 21x + 4 12, ठीक है जी। ये 20x उधर ले जाओ 21x विचों की हो जाएगा जी माइनस, तो 12 इधर ले आओ 16 विचों की हो जाएगा जी माइनस, 21 माइनस कर दे 1x, 16 - 12 कितना आ जाएगा जी 4, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ गई जी 4। नाउ वी हैव टू फाइंड द प्रेजेंट एज ऑफ हरी एंड हैरी। नाउ द प्रेजेंट एज ऑफ हरी इज 5x, नाउ देयर पर प्रेजेंट एज ऑफ हरी वो कितनी है जी 5x, यानी कि 5 × 2x 4 कितनी आ जाएगी 20 साल, ठीक है जी। एंड प्रेजेंट एज ऑफ हैरी वो है जी 7x, यानी कि 7 × 4 यानी कि आ जाएगी जी 28 साल, ठीक है जी। हरी की एज आ गई जी 20 साल, तो हैरी की आ गई जी 28 साल, क्लियर है जी। ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन सी इस तरह जी जी आप रेशो च गिवन हो आप प्रेजेंट एज की ले लेंगे 5x 7x। जो आप रेशो लवेंगे रेशो का मतलब कि डिवाइड करना एक्स ऑन एक्स कैंसल 5:7 ही आ जाएगा, ठीक है जी। हूँ 4 साल बाद उनकी एज कितनी होगी आप 4 साल ऐड कर देंगे उनकी एज इधर भी 4 साल ऐड कर दें तो उन्हें क्या 4 साल बाद जो रेशो होंगी यानी कि उन्होंने डिवाइड करा कि आएगा जी 3:4 यानी कि 3/4। इन आप सॉल्व कर लिया तो फिर अपने को प्रेजेंट एज कि आ गई जी 20 - 28, ठीक है जी। हाँ जी आई होप क्वेश्चन तुम्हें पता लग गया होगा, ठीक है जी। ये सीगे क्वेश्चन जिस नाल अपनी एक्सरसाइज आलमोस्ट कंप्लीट हो जाती है जी। पिछे 1-2 क्वेश्चन हैगे है पेंडिंग वो तुम अपने आप करोगे, तुहाडा होमवर्क है जी। जो कोई प्रॉब्लम आ रही तुहानू ते तुसीं मैनूं पुछ सकदे हो, ठीक है जी। हाँ जी नैक्सट लैक्चर विच आपां स्टार्ट करांगे जी नैक्सट चैप्टर, अज दे लई इन्ना ही काफ़ी है। थैंक यू। जेकर ये वीडियो तुहानू अच्छी लगी प्लीज़ दोस्तों इस नूं लाइक एंड शेयर जरूर कर दिओ। जिहड़े मेरे दोस्त पहली बार इस चैनल ते विजिट कर रहे हैं वो प्लीज़ इस चैनल नूं भी सबसक्राइब कर दें ते बैल आइकन ते प्रेस कर दें ताकि नैक्सट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन भी तुहानू टाइम टू टाइम मिलते रहे। थैंक यू जी।